दोस्तों राधे राधे। हमने कुछ मूली के बीज डाले थे और उसमें जो है ये मूली तैयार हो गई है। तब इसको हम निकाल लेंगे और निकालेंगे हमारे भाई तनिष। और हमको बड़ी खुशी हुई क्योंकि मेरी खुद की लगाई मूली, खुद की उगाई मूली, ये देखिए कितनी अच्छी हैं और इसके कितने हरे हरे पत्ते। पेड़ को तोड़ दिया, बता दो। कितनी अच्छी मूली। हैप्पी गार्डनिंग।